दूसरी एहतियात आपको बताऊंगी, ख़ास तौर पर सिरप्स, खांसी के शरबत जब बच्चों को दिए जाते हैं तो आप फार्मेसी से जाके जब भी कोई सिरप लाते हैं तो उसमें डोज़ का बहुत ख्याल रखना होता है। अगर आपको 1 टीस्पून या हाफ़ टी स्पून किसी बच्चे के लिए दी गई है तो आपने उस खुराक से तजावुज़ नहीं करना, यानी डोज़ आपने बढ़ा कर नहीं देनी बच्चे को या बड़े को। वो आपके लिए, आपके ब्रेन के लिए, आपके लंग्स के लिए ख़तरनाक हो सकता है। बच्चे को जब भी आप डोज़ देंगे तो साथ जो मेजरिंग कप होता है उसके मुताबिक आप देंगे।